हमारा जीवन शैली ऐसा होना चाहिए, हमको देखने के बाद लोग सोच में पड़ जाएं, जब ये ऐसा है तो इसका गुरु कौन हो सकता है, कौन गुरु का शिष्य है ये, कौन होंगे इसके गुरु। हमारा जीवन ऐसा हो, हमको बताने की जरूरत न पड़े कि हमारे गुरु कौन है, लोग ये जानने के लिए मजबूर हो जाएं कि इसके गुरु कौन हो सकता है जो ये ऐसा है।